सर ये उबड़ खाबड़ छप्पर क्यों कर रखी है? देखो ऊपर का छप्पर इसलिए कर रखी है क्योंकि ऊपर का जो बीम जाता है वो आउट चलेगा। अच्छा। इस कारण से इस पर बिल्कुल प्लेन अगर प्लास्टर करेंगे तो वो बाहर की तरफ दिखेगा, ये बीम पूरा दिखेगा। इसलिए ऊपर का बड़ सफाई करके ये इसका लेवल 1 करने के लिए, लेवल 1 होने के बाद में इस पर प्लास्टर होगा जो 1 लेवल में होगा। अच्छा इसलिए कर रखी है। बाकी सब ठीक है। बाकी तो सब सही है ना? बाकी सब ठीक है। और देख लो कुछ